दोस्तों समुद्र के पास एक आदमी लेटा हुआ होता है। तभी दो लड़के बोट लेकर आते हैं। एक लड़का उसी बोट पर रुक जाता है और दूसरा लड़का उस आदमी के पास चला जाता है और ये लड़का सो रहे आदमी पर सुपर ग्लू डालने लगता है। फिर ये लड़का अपनी जेब से एक रुमाल निकालता है और उस रुमाल को इस आदमी के पेट में चिपका देता है और रुमाल चिपकाने के बाद ये लड़का उस रुमाल में छेद कर रस्सी को रुमाल में अच्छी तरह बांध देता है। लेकिन दोस्तों ये आदमी मजे से सो रहा होता है। इस आदमी को थोड़ा भी नहीं पता चलता है कि इस आदमी के साथ क्या हो रहा है और ये लड़का उस रस्सी को रुमाल में बांधकर अपनी बोट में बैठ जाता है। फिर दोस्तों इस आदमी के साथ जो होने वाला है इसे जानने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों जब ये आदमी बोट में रस्सी बांधकर चलाता है तो इस आदमी के पेट के